सैमसंग कंपनी की टॉप लोड वॉशिंग मशीन है, 7 kg की वोबल मॉडल। इस वॉशिंग मशीन का ये पार्ट इसका टूट करके निकल चुका है। कस्टमर के यहाँ साइट विजिट करके इस पार्ट को हम चेंज करेंगे। इस पार्ट को हम पल्सेटर के नाम से जानते हैं। तो आप भी हमारी सर्विस बुक कर सकते हैं। हमारी सर्विस दिल्ली के 7 पिन कोड में उपलब्ध है। बाकी की इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। कॉल पर आप हमारी सर्विस बुक कर सकते हैं क्वालिटी सर्विस के साथ।